गाइस ये है हमारा सैमसंग का फ्रिज और इसका हम खोलते ही हमारे फ्रिज में पड़े हैं कुछ एप्पल्स। अब हमें कमेंट करके बताओ कि ये एप्पल्स रोज कौन कौन खाता है। गाइस मैं तो कभी कभार खाता हूँ। और ये टमाटर वटाना और दाना और नीचे सब्जी दूधियो गाजर ये नींबू और ये आडू ये सब है। और इसमें हम बर्फ़ रखते हैं, आप भी रखते होंगे गर्मियों में। तो चलिए लाइक एंड सब्सक्राइब।